terrorist on Friday night snatched the service rifle of a policeman in Jammu and Kashmir's Kishtwar district. The policeman is posted as a personal security officer of District Development Commissioner Kishtwar, Angrez Singh Rana. The area was immediately cordoned off and a massive hunt has been launched to nab the gunmen and recover the looted weapon. पौने 9 बजे का वाक़ा है। मेरे को मेरे PSO का फ़ोन आया इसका कि भाई इसके पास जो सर्विस वेपन था इसका, तो वहाँ कोई 2 अनआइडेंटिफाइड पर्सन्स आए और उन्होंने आते ही इसकी छाती पे गन रखी और दूसरे ने जो है वो इसके बेटे के सर पे गन रखी और उसको कहा कि मेरे को गन दे दीजिए। तो इसने पहले तो इनकार किया, लेकिन बाद में कहा कि भाई इसके लड़के को गोली मार दो। तो इसने कहा कि गन जो अलमारी में है, तो इसको गन जो लेके फरार हो गई। इमीडिएटली उसके बाद क्रैकडाउन किया हुआ है। पुलिस अपने काम पे लगी हुई है, देखते हैं।